स्वच्छ भारत अभियान चला, सबके स्वास्थ्य का कर ध्यान चला। नमस्कार, मैं हूं आपके साथ ज्योत्सना लोहट और स्वच्छ भारत के आज के अंक में बहुत बहुत स्वागत है और नव वर्ष की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। जहां हम शुभकामनाएं दे रहे हैं और पहली बार आज इस कार्यक्रम के जरिए नववर्ष में मुलाकात कर रहे हैं, वहीं आज भी हम स्वच्छ भारत की एक अलग तस्वीर आपको दिखाने वाले हैं। विभिन्न गतिविधियाँ अलग अलग हिस्सों में कहाँ कैसे काम किया जा रहा है, वो भी स्वच्छ भारत मिशन को लेकर हम वो तस्वीर भी दिखाएंगे और साथ ही साथ ये भी दिखाएंगे कि आखिरकार विभिन्न विधाएं जैसे कि कठपुतली का नाच, लोकगीत, इनके जरिए लोगों को किस तरह से जागरूक किया जाता है। इन तस्वीरों से तो खैर इस कार्यक्रम के जरिए हम आपको रूबरू कराते ही हैं, लेकिन सबसे पहले हम देश के विभिन्न हिस्सों में आपको लिए चलते हैं, जहां हम पहले आपको तमिलनाडु के कांचीपुरम जिले के मदुरांगथम ब्लॉक के सुरई गाँव लिए चलते हैं, जहाँ शौचालयों के निर्माण पर बहुत महत्वपूर्ण तरीके से काम हो रहा है। प्रत्येक व्यक्ति ये जानता है कि खुले में शौच की वजह से कितनी ज़्यादा बीमारियाँ फैलती हैं और इन बीमारियों से बचने का इकलौता रास्ता है शौचालयों का निर्माण। तो प्रत्येक घर में शौचालयों के निर्माण पर ध्यान दिया जा रहा है सुरई गाँव में। On the highway from Chennai to Dindivanam, beyond Chengalpet is Madurandagam Block Panchayat. The lake in this Block Panchayat is so vast that water supply to the entire Block Panchayat and surrounding Gram Panchayat is taken care by this lake. Surai Gram Panchayat, just a few kilometers from the famous bird sanctuary Vedandangal, is a small Gram Panchayat called Surai. Surai Gram Panchayat consists of three hamlets: Satyamangalam, Puridivakam and Igular Residential Colony. In Igular Colony, there are about 45 houses, around 250 people reside here. For their livelihood, some are farm laborers, while some work in labors in Bricklin. But majority of the villagers work under Mahatma Gandhi National Rural Employment Scheme. Until a couple of years back, these villagers used areas near water bodies and open fields to urinate and for defecation. The women folk and children of this Gram Panchayat were the people who suffered most for want of a proper toilet. To create an awareness on the importance of sanitation and in resolving to achieve free status of open defecation, Gram Sabha meetings were conducted on a regular basis. Simultaneously, door-to-door campaigns on importance of individual household latrines and the subsidies by the central government and state government for construction of the same was campaigned. As a result of this campaign, the villagers have now become beneficiaries of individual household latrines. For those without the toilet, the scheme for construction of individual household latrine is being implemented. Toilets are constructed based on the condition of the soil. In Surai Gram Panchayat, the soil has clay, hence a septic tank module was selected for this village. A septic tank measuring 1.96 meters long, 1 meter wide and 1.5 meter deep is dug. One third of this pit is blocked by a brick wall. Just 1 meter away from this septic tank, a small pit called the soak pit is also constructed. The soak pit is 1 meter wide and 1 meter deep, and this pit absorbs the water waste from the septic tank. இந்த கிராமப்புறங்களில் கட்டப்படும் கழிவறை மூலம் மக்கள் திறந்த வெளியில் மலஞ்சலம் கழிக்கக்கூடிய பழக்க வழக்கங்களை தடை செய்ததோடு தன் சுத்த பழக்க வழக்கங்களை மேம்படுத்துதல் மற்றும் சுகாதாரத்தினுடைய நிலைகளை மேம்படுத்துவதாகும். குறிப்பாக திறந்த வெளியில் மலஞ்சலம் கழிப்பதால் ஏற்படக்கூடிய பிரச்சனைகளில் குழந்தையுடைய இறப்பு வீதம், தாய்மாருடைய இறப்பு வீதம் இதை குறைக்க முடியும். மேலும் நோய் எதிர்ப்பு சக்தியை கூடுதலாக்கி நோய்கள் வராமல் பாதுகாக்க முடியும். The villagers are in all smiles as Swachh Bharat campaign has kindled in them an awareness about the sanitation, safe hygiene, which in turn has made them keep their Gram Panchayat clean and tidy.
में शौच करने से खेल ही नहीं, सेहत भी खराब होती है। इन्हीं गंदे हाथों से जब हम खाना खाते हैं तो फैलता है डायरिया, जो हमें बीमार और कमजोर बना देता है। शौच के लिए शौचालय का ही उपयोग करें, बीमारियों को करें क्लीन। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। तो फिलहाल आपने कांचीपुरम के सुरई गांव की तस्वीर देखी, जहां लोगों के जागरूक होने को आपने बहुत बेहतर तरीके से समझा। ये भी जाना है कि लोगों ने शौचालय के महत्व को समझना पूर्णतः जारी रखा हुआ है, और साथ ही साथ वो जानते हैं कि हमारे आसपास अपने आप को साफ रखना और साथ ही साथ शौचालय के निर्माण को कितना महत्वपूर्ण माना जाना चाहिए। और इसी के अंतर्गत जब हम कांचीपुरम के विभिन्न गांवों की तस्वीर देखते हैं तो वहां भी इसी तरह स्वच्छ भारत कैंपेन में बहुत सारी गतिविधियां जारी हैं। हम बात करें अगर वेस्ट मैनेजमेंट की, तो इसमें लगातार कूड़े के प्रबंधन को लेकर काम किया जा रहा है, यानी कि बायोडिग्रेडेबल और बायो नॉन डिग्रेडेबल जो कूड़ा है उसे किस तरह प्रबंधित किया जाना चाहिए, इस पर लगातार काम जारी है जानकीपुरम गाँव में। जानकीपुरम ग्राम पंचायत, वी आर नाउ गोइंग टू सी येट अनदर स्मॉल ग्राम पंचायत कॉल्ड जानकीपुरम ग्राम पंचायत, विच इज इन कांचीपुरम डिस्ट्रिक्ट अंडर मदगांधकम ब्लॉक पंचायत। टू ऑगमेंट सप्लाई ऑफ पोर्टेबल ड्रिंकिंग वाटर to the villages of Janakipuram Gram Panchayat, water is drawn from huge wells in the panchayat. The water drawn from these wells are stored in an overhead tank. To supply water to the villages, big storage tanks are placed in many places of the panchayat. The villages draw water from these storage tanks for their daily needs. Janakipuram Gram Panchayat are implementing many schemes of Swachh Bharat in a phased manner. Now priority is given for clean environment and solid waste management. By sweeping of roads and collection of garbage on a daily basis, the roads in this village are kept clean and tidy. Not only the garbage on the road is collected on a daily basis, but garbage are also collected from every household. Tricycle with bins are used to collect the garbages. The garbage collected from the road and every household are taken to the dump yard. Here, the garbage is segregated as biodegradable and bio non-degradable. The biodegradable waste are dumped in huge pits which are in the outskirts of the village. The non-biodegradable waste such as iron, plastic, glass are sold to the self-help group and others. तो अभी तक आपने तमिलनाडु के विभिन्न गांवों में, जहां हम ओपन डिफिकेशन पर रोक लगाने की बात कर रहे हैं, लोग समझ रहे हैं कि इसके ज़रिए कितनी ज़्यादा प्रभाव पड़ता है आपके स्वास्थ्य पर, और साथ ही साथ वेस्ट मैनेजमेंट पर भी लगातार काम किया जा रहा है विभिन्न गांवों में, आपने ये तस्वीरें देखी। लेकिन अगर हम बात करें बच्चों की, स्कूलों के ज़रिए बच्चों को शिक्षित करने की कि आखिरकार उनकी खुद की सफाई कितनी ज़रूरी है, स्वयं की सफाई के साथ साथ हम अपने आसपास की सफाई पर ध्यान दें, इस तरह से बच्चों को शिक्षित किया जा रहा है कि आने वाला जो वक्त है, जो आने वाला भविष्य है, वो और भी स्वच्छ हो और भी खूबसूरत हो। नेल्लई ग्राम पंचायत, नेल्लई ग्राम पंचायत इज क्लोज टू द फेमस बर्ड सेंचुरी वेडंदांगल। दिस ग्राम पंचायत हैज ऑल बेसिक कम्युनिटीज लाइक फैब प्राइस शॉप, library and a middle school.
that children are being educated about cleanliness, basic hygiene, and necessity about the use of toilets. நம்ம ஆணைகளை பள்ளிக்கு எப்படி அணிந்து வர வேண்டும்? சுத்தமாக குளிச்சுட்டு அப்புறம் சுத்தமாக வரணும். சரி, நம்ம வெளியே பொது இடங்கள்லாம் நடக்கும் பொழுது எப்படி நடந்து போகணும்? மலம் கழிக்க வெளியே எங்கன்னா திறந்த வழியெல்லாம் போகக்கூடாது. வீட்டில் எல்லா வீட்லேயுமே கழிப்பற வசதி இப்போ ஏற்படுத்தி கொடுத்துருக்காங்க அரசாங்கத்தில். கிராமப்புறங்களில் முக்கியத்துவம் கொடுத்துட்டு வராங்க. நம்ம அந்த கழிப்பறையை தான் நம்ம பயன்படுத்தணும். இப்போ நம்ம கழிவறையை பயன்படுத்தினா வெளியே போயிட்டு நம்ம கழிவறைகளை திறந்த வழிகளை யூஸ் பண்ணணுமா? ஏன் கழிவறையை நம்ம பயன்படுத்தணும்? நோய் வரும், அதனால தான் நம்ம கழிவறைகளை பயன்படுத்தணும்னு சொல்லியிருக்காங்க. திறந்த வழிகளை நம்ம மலம் கழிக்க கூடாது. மலம் கழிச்சுட்டு வந்த உடனே நம்ம என்ன பண்ணணும்? சோப்பினால் கைகளை நம்ம கழுவணும். சோப்புனால் கைகளை கழுவிட்டு அதுக்கப்புறம் தான் நம்ம என்ன செய்யணும்? குளிக்குவோம், மற்ற தேவைகளை ஈடுபடணும். To create an awareness amongst the villagers about basic hygiene, its importance and use of toilets, big banners, hoardings are placed at various places across the panchayat to constantly remind the villagers about hygiene, sanitation and drinking water. To supply potable water to the villagers, water is stored in overhead tank and is supplied to the villagers on a daily basis. With regards to sanitation, many individual household latrines has already been constructed with leach pits. The size of the leach pit may be increased as per the number of users in the family. The method of waste disposal is based on the soil condition of the site. The toilets are being properly utilized by everyone in the household of these villages. The toilets are kept clean and hygienic, thereby keeping the surrounding area neat and tidy. दिमाग तो हवाई जहाज है तेरा। नाना रॉकेट। हाँ हाँ रॉकेट। रॉकेट जी कहाँ? अम्मा खेत में आई है। जा रख ले। हा? मुन्नी बीमार जो होने वाली है। बीमार? खुले में शौच करेगी, उस पे मंडराएंगी मक्खियाँ, फिर वही मक्खियाँ तेरे बनाए खाने पर बैठ उसे दूषित करेंगी और मुन्नी को बीमार। घर में शौचालय बनवा और इस्तेमाल कर। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। जहाँ सोच वहाँ शौचालय। बच्चों की बात की जाए तो जिस तरह आपने नेल्ले ग्राम की तस्वीर देखी, इस तस्वीर से तो खैर हम ये मानते हैं कि हम अपने भविष्य को सुंदर बनाना चाहते हैं तो सबसे पहले शुरुआत वहीं से करनी होगी जहां हम पहले सीख दे सकते हैं, उन्हें शिक्षित कर सकते हैं। और इसी शिक्षा की अगर बात कही जाए, जब बच्चे हमें सिखाएं कि आखिरकार स्वच्छ भारत मिशन अपने आप में क्या है, और अगर हम कहें कि स्वच्छ भारत के जो थीम सॉन्ग है उस पर नृत्य करते हुए बच्चे हमें ये समझाने का प्रयास करें कि स्वच्छ भारत मिशन की संकल्पना जो है वो हर हृदय में अब छपनी चाहिए, हर दिल के ज़रिए ये माननी चाहिए कि हम अपने भारत को किस तरह से स्वच्छ बना सकते हैं। इसी के अंतर्गत दिल्ली में एक कार्यक्रम आयोजित हुआ जहाँ पर बच्चों ने एक मनमोहक नृत्य पेश किया जिसमें कि उन्होंने स्वच्छ भारत थीम सॉन्ग पर अपने इस मिशन को और कामयाब बनाने की बात कही। स्वच्छ भारत पे डांस किया, हमें बहुत अच्छा लगा। प्रधानमंत्री का मैसेज भी तो यही था कि अपने आसपास को साफ सुथरा रखो। स्वच्छता की एक नदी, चल, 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 चल।
एक धुली सी जिंदगी, स्वच्छता की ज्योत लेकर घर घर जाएंगे, साफ सुथरी रोशनी में सब नहाएंगे। स्वच्छ भारत का इरादा, इरादा कर लिया हमने देश से अपनी वादा, वादा कर लिया हमने। हर गली अब उन्नति की राह जाएगी, जाएगी। आशा की आंगन आंगन गाएगी, गाएगी। स्वप्न गांधी जी का अब साकार करना है, स्वच्छता का देश में त्योहार करना है। हमने स्वच्छ भारत का डांस इसलिए किया क्योंकि हम देश को स्वच्छ बनाना चाहते हैं। से ही करनी होगी शुरुआत, बनाएं स्वच्छ भारत साथ साथ, एक पवित्र सी हवा बहेगी, उज्जवल उज्जवल हो भारत, कोना कोना निर्मल होगा विश्व कहेगा जय भारत, जाग उठेंगे भाग्य हमारे स्वच्छ बनेगा ये भारत। हमें अपने घर को और आसपास के वातावरण को साफ रखना चाहिए। है भाभी, फेंक रही हूँ। इसमें क्या बड़ी बात है? तो बाबूजी ने जो घर में शौचालय बनवाया है उसका क्या फायदा? मुन्नु का ही तो मल है, इसमें क्या बड़ी बात है? वैसे भी बच्चों के मल में कोई कीटाणु नहीं होते। अरे रुको, इसके कीटाणु भी बीमारी का कारण बन सकते हैं। अम्मा, डॉक्टर ने कहा है कि मुन्ने की उल्टियाँ और दस्त जानलेवा भी हो सकती है, और ये दोनों ही बीमारियाँ खुले में शौच के होने से फैलती है। क्या बड़ी बात, क्या? बच्चे की मल हमेशा शौचालय में ही डालें। अगर घर में शौचालय अब तक ना बना हो तो गड्ढे में डालकर मिट्टी डाल दें। क्योंकि ये बड़ी बात है। स्वच्छ भारत मिशन, एक कदम स्वच्छता की ओर। तो दिल्ली में आयोजित एक कार्यक्रम में बच्चों के द्वारा पेश किए गए इस मनमोहक नृत्य को आपने देखा, और ये भी जाना कि बच्चे खुद तो जागरूक हुए ही हैं और दूसरों को भी जागरूक करना चाहते हैं अपने इस मनमोहक नृत्य के जरिए। चलिए, फिलहाल जहां इस नृत्य को देखा वहीं अब हम आपको राजस्थान के सिरोही लिए चलते हैं, जहां स्वच्छता का एक और पहलू नजर आता है और वो है जल की उपलब्धता। आप ये तो जानते ही हैं कि राजस्थान में जल की कितनी ज़्यादा कमी है, और इसी कमी को पूर्ण करने के लिए लोग अलग अलग तरह से काम कर रहे हैं। जन सहयोग की बात करें या फिर प्रशासन की बात करें, जल की उपलब्धता को लेकर ना सिर्फ पेयजल के अंतर्गत बल्कि सिंचाई के लिए जो जल की उपलब्धता है उस पर लगातार काम किया जा रहा है। टंकियां तो स्थापित की ही गई हैं, लेकिन सिर्फ व्यक्तियों के लिए ही नहीं बल्कि जानवरों के लिए पेयजल की उपलब्धता पर भी बेहद ध्यान दिया गया है। वर्षा जल संग्रहण के क्षेत्र में सिरोही वाटरशेड विभाग द्वारा सराहनीय कार्य किया गया है। वाटरशेड विभाग ने सिरोही में पेयजल के क्षेत्र में एक सफलता हासिल करते हुए गतिविधि को अंजाम दिया, जिसे प्रवेश बिंदु गतिविधि कहा जाता है। सिरोही जिले के कालंदरी क्षेत्र में इस दिशा में उत्कृष्ट कार्य हुआ। आइए आपको दिखाते हैं सिरोही जिले के ही फूंगनी गांव की सफलता की झलक। इस गांव के वाशिंदों के लिए शुद्ध पेयजल की दृष्टि से वाटरशेड विभाग द्वारा एक प्रवेश बिंदु गतिविधि संरचना का निर्माण किया गया। इससे पूरे ग्रामवासियों को शुद्ध पेयजल की आपूर्ति की जा रही है, साथ ही पशुओं के पीने की व्यवस्था भी की जा रही है। इस गतिविधि के बारे में जब हमने वाटरशेड विभाग के कर्मचारी से पूछा तो उन्होंने कुछ इस प्रकार बताया।
ये ग्राम पंचायत फुगनी है, जिसमें IWMP योजना यानी कि जलगन परियोजना के अंतर्गत प्रवेश बिंदु गतिविधि में GLR का निर्माण करवाया गया और उसके साथ में पशु खेली का भी निर्माण करवाया गया है। ये GLR ग्राम वासियों के पेयजल, शुद्ध पेयजल की व्यवस्था के लिए बनाई गई है। इसकी अनुमानित लागत 1 लाख है तथा ये लगभग 80,000 में बनकर तैयार हो चुकी है। इस टंकी में पाइपलाइन के थ्रू पानी आता है और जो यहाँ पे ग्रामवासी अपने पीने के पानी का यूज करते हैं यहाँ से। और ये जो खेली बना रखी है ये जानवरों के उपयोग के लिए, इस टाइम पे लोगों को भी पीने का पानी नहीं मिलता तो जानवरों को कहाँ से मिलेगा, इसलिए इसका निर्माण कराया है, यहाँ से जानवर अपने प्यास लगने पर यहाँ आके पानी पी सकें। यहाँ लगभग 50 परिवार है जिनको इस टंकी का बनाने से फ़ायदा हुआ है। जो फील्ड में फील्ड बंड बनाए गए हैं उनसे जो सरप्लस पानी जो कि इकट्ठा हो गया, यदि सरप्लस पानी है तो वो नाले में आएगा और इस नाले के अंदर ये जगह जगह छोटी छोटी संरचनाएँ कम कीमत की, करीब 1 लाख रुपये पर स्ट्रक्चर की कीमत की जब ये बनेगी और जगह जगह ये पानी रुकता हुआ आगे जाएगा तो निश्चित रूप से जो नीचे कुएँ हैं उनके कुएँ में जल स्तर बढ़ेगा और जल स्तर बढ़ने के साथ उनकी नेचुरली वो ज़्यादा इरिगेशन कर पाएंगे, ज़्यादा सिंचाई कर पाएंगे, जिससे इनकी प्रोडक्टिविटी भी इन्हांस होगी। इसका एक्चुअली क्या, जब इसमें पानी जब रुकेगा और जो वाटर टेबल जो कुएं में बढ़ेगा उससे जो सिंचाई है, आज अगर वो यदि 1 बीघा में कर रहा है हो सकता है कल वो 1.25 बीघा में इसकी सिंचाई कर पाए। नेचुरली वो 1.25 बीघा में करेगा या 1 बीघे में जब कभी उसको कम पानी मिल रहा है तो उसको अच्छे से इरिगेशन मिल पाएगी तो उसकी प्रोडक्टिविटी डेफिनेटली बढ़ेगी। दूसरा ये कि जब ये स्ट्रक्चर में पानी अगर स्टेगनेट रहा, यदि भरा रहा तो मवेशियों को पानी मिलेगा। दूसरा ये कि जो अगर बहुत पानी रहा तो अगर अपनी पंप लगा के खेतों को अपनी लाइफ सेविंग इरिगेशन दे सकता है। सिरोही ज़िले में IWMP परियोजना अंतर्गत 13 परियोजनाएँ स्वीकृत है। इनमें जल संरक्षण एवं भूमि का जो कटाव होता है उसको रोकने के लिए गतिविधियां क्रियान्वित की जाती है। सारा क्रियान्वयन वाटरशेड कमेटियों के माध्यम से किया जाता है एवं तकनीकी मार्गदर्शन हमारे विभाग का रहता है। जो ये जल ग्रहण की जो योजना आई है उससे उस पानी को रोका जाता है, रोकने से वो पानी सीपेज होने से कुओं को उससे फ़ायदा मिलता है तो हमारा उससे काश्तकारी बढ़ती है, नहीं तो बिना पानी कोई काश्तकारी नहीं होती, को बहुत फ़ायदा है इससे। वर्षा जल संग्रहण के इन उपायों से निश्चित ही सिरोही ज़िले में खेतीबाड़ी की काया पलटेगी और किसान खुशहाल होंगे। जल की उपलब्धता, कूड़ा का जब हम प्रबंधन की बात करें, शौचालयों के निर्माण की बात करें, खुले में शौच पर रोक लगाने की बात करें, क्योंकि हमें खुद को स्वस्थ बनाना है, ये तमाम तस्वीरें आज के अंक में आपने देखी। हर तरह से हमने भी यही कोशिश की कि आप भी जानें, आप अपने आप को तो जागरूक करें ही, लोगों तक इस मिशन की बात को समझाएं, लोगों को बताएं कि आखिरकार ये जो मिशन है ये भारत को स्वच्छ बनाने के लिए कितना महत्वपूर्ण है। लेकिन आज का अंक आपको कैसा लगा हम ये ज़रूर जानना चाहेंगे। आप हमें लिख भी सकते हैं इस कार्यक्रम के बारे में आपकी क्या राय है। हमारा पता है, आप नोट कर लीजिए, स्वच्छ भारत कमरा नंबर 625 दूरदर्शन केंद्र दूरदर्शन भवन फेज 2 मंडी हाउस कॉपरनिकस मार्ग नई दिल्ली 110001। आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं sb@ddkdelhi.org.in पर। इस कार्यक्रम को पुनः देखने के लिए आपको YouTube के दूरदर्शन चैनल पर जाना होगा, आप वहां पर इस कार्यक्रम को पुनः देख पाएंगे। फिलहाल इसी के साथ दीजिए आज्ञा, नमस्कार। आओ सभी हम मिलके उठाएं, आओ सभी हम मिलके उठाएं एक संकल्प महान, आओ सभी हम मिलके उठाएं एक संकल्प महान। चलो चलो हम सभी चलाएं स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत। कैसी झिझक और कैसी लज्जा इसमें हमारी शान, कैसी झिझक और कैसी लज्जा इसमें हमारी शान, इस
इसमें हमारी शान, इसमें हमारी शान। चलो चलो हम सभी चलाएं स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान, स्वच्छ भारत अभियान। आज प्रतिज्ञा ले हर बच्चा हर जवान हर बूढ़ा, आज प्रतिज्ञा ले हर बच्चा हर जवान हर बूढ़ा। कभी दिखाई ना देवे अब कहीं गंदगी कूड़ा, कभी दिखाई ना देवे अब कहीं गंदगी कूड़ा। चमका दमका आए नजर अब अपना हिंदुस्तान, अपना हिंदुस्तान, अपना हिंदुस्तान, अपना हिंदुस्तान। आओ सभी हम मिलके उठाएं एक संकल्प महा